गाइस, तो गाइस वुल्फ अमंग अस का जो थर्ड एपिसोड है वो शूट अभी ख़त्म हो गया है। तो ओके गाइस, जाके देख लेना। बहुत इंटरेस्टिंग एपिसोड है, मज़ा आपको बहुत आने वाला है उसमें। लेकिन कुछ मैं सस्पेंस रिवील नहीं करूँगा, लेकिन बहुत मज़ा आना है। जल्दी जाके देख लेना, अपलोड हो जाएगी ऑन टीडी गेमिंग चैनल। बाय बाय।